गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी द नेक्स्ट टू फॉर्म्स ऑफ प्लेन, दैट इज इक्वेशन ऑफ प्लेन परपेंडिकुलर टू अ गिवन वेक्टर एंड पासिंग थ्रू अ गिवन पॉइंट, एंड अनदर वन इज इक्वेशन ऑफ प्लेन पासिंग थ्रू थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स. हेयर इन दिस केस we will be given a point on the plane and a normal vector to the plane. So we have taken this plane in space and n vector shows the normal to the plane and the point on the plane be let the position vector of the point on the plane will be factor A. To you find the equation of plane, let us take the general point P x y z on the plane with position vector r. Then since n is perpendicular to the plane and AP vector will lie on the plane, so n is perpendicular to AP vector also, and AP vector is using triangle law of vector addition r minus A vector. So we will get AP dot n equal to 0 gives r minus a dot n equal to 0. So this is the vector form of the plane in this case when a point on the plane is given with position vector a and the normal to the plane is n. To convert it in Cartesian form, let the coordinates of the point be x1, y1, z1 and point P x is x, y, z. Then r minus a, the vector a will be x1i plus y1j plus z1k, vector r will be xi plus yj plus zk, and n vector let us take as ai plus bj plus ck, where a, b, c are direction ratios of the normal. When you substitute it in the equation 1, you will get x minus x1 into I plus yy minus y1 into j plus z minus z1 into k dot ai plus bj plus ck equal to 0. After taking the dot product, you will get a into x minus x1 plus b into y minus y1 plus c into z minus z1 equal to 0. So this is the Cartesian form of the equation of plane, or ज़्यादातर questions में यही form use होती है हमारी, जहाँ पर x1, y1, z1 given point है on the plane and a, b, c they are the normals of the drs of the normal to the plane. Next form is equation of plane passing through three non-collinear points with position vector a, b and c. तो r, s और t हमने तीन points ले लिए non-collinear points plane पर, जिसके position vector a, vector b और vector c से represent करा. तो प्लेन की इक्वेशन क्या होगी? तो इसके लिए हमने जनरल पॉइंट लिया प्लेन पर P, जिसका पोजीशन वेक्टर R. देन RS विल बी B माइनस A एंड RT विल बी C माइनस A एंड दिस RS क्रॉस RT विल बी परपेंडिकुलर टू द प्लेन. So RS cross RT dot R minus A. R minus A is this vector RP vector. So RP vector is R minus A. So RP vector plane पे lie कर रहा है और RS cross RT plane के perpendicular है. तो इसलिए इन दोनों का dot product zero होगा. तो RS RT को substitute करेंगे. So we will get R minus A dot B minus A cross C minus A equal to zero. तो इस case में ये vector form हो गई plane के. इसको अगर हम कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट करें तो उसके लिए हम तीनों पॉइंट्स जो गिवन है आर एस टी, उनके कोऑर्डिनेट सपोज एक्स वन वाई वन जेड वन है, एक्स टू वाई टू जेड टू एंड एक्स थ्री वाई थ्री जेड थ्री, और पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड मानते हैं. देन आर पी विल बी एक्स माइनस एक्स वन इंटू आई प्लस वाई माइनस वाई वन इंटू जे प्लस जेड माइनस जेड वन इंटू के, आर एस विल बी एक्स टू माइनस एक्स वन आई लाइक वाइज, एंड आर टी इज एक्स थ्री माइनस एक्स वन प्लस वाई थ्री माइनस वाई वन जे प्लस जेड थ्री माइनस जेड वन के.
तो जब आप इसे फर्स्ट इक्वेशन में पुट करेंगे और डिटर्मिनेंट से उसको सॉल्व करेंगे, देन यू विल गेट दिस कार्टेशियन फॉर्म ऑफ द इक्वेशन ऑफ प्लेन, दैट इज x माइनस एक्स वन, वाई माइनस वाई वन, जेड माइनस जेड वन, एक्स टू माइनस एक्स वन, वाई टू माइनस वाई वन, जेड टू माइनस जेड वन, एक्स थ्री माइनस एक्स वन, वाई थ्री माइनस वाई वन, दिस इक्वल टू जीरो. तो इस केस में कार्टेशियन फॉर्म हमारे ये हो. नाउ इंटरसेप्ट फॉर्म ऑफ द इक्वेशन ऑफ प्लेन. Suppose we have a plane with the equation ax plus by plus cz plus d equal to 0, and this plane is making intercepts a, b, c on x, y and z axis. जब ये तीनों एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा तो सपोज उसका x इंटरसेप्ट a है, y इंटरसेप्ट b और z इंटरसेप्ट c. तो पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे A 0 0, पॉइंट Q के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे 0 B 0 और पॉइंट C के कोऑर्डिनेट्स 0 0 C, क्योंकि ये OP A होगा, OQ B और OR C. इन पॉइंट्स को इक्वेशन में सेटिस्फाई करेंगे, पुट करेंगे, देन वी विल गेट ए ए प्लस डी इक्वल टू 0 फर्स्ट पॉइंट रखने से, तो A इक्वल टू माइनस डी अपॉन A आ गया. इसी तरह से सेकेंड पॉइंट रखेंगे तो हमें मिल जाएगा b इक्वल टू माइनस डी अपॉन b, थर्ड रखेंगे तो c कैपिटल इक्वल टू माइनस डी अपॉन c. तो इन सब a b c की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करने के बाद d को कैंसिल आउट करेंगे, देन वी विल गेट x अपॉन a प्लस y अपॉन b प्लस z अपॉन c इक्वल टू 1. तो ये हमारी इंटरसेप्ट फॉर्म है इक्वेशन ऑफ प्लेन. Now let us do few questions based on it. The first one is find the vector and Cartesian equations of the plane that passes through the point 1, 0, minus 2 and the normal to the plane is I plus J minus K. यहाँ पर point given है हमारा plane पर और normal भी दिया है plane का. तो vector form हमारी है r minus a dot n equal to 0. ए गिवन पॉइंट का पोजीशन वेक्टर होता है, सो ए इज आई माइनस टू के, और नॉर्मल वेक्टर हमें गिवन है तो आर माइनस ए डॉट एन इक्वल टू जीरो. ए ये ब्रैकेट ओपन करेंगे तो आर डॉट एन माइनस ए डॉट एन इक्वल टू जीरो आएगा, सो वी गेट आर डॉट आई प्लस जे माइनस के इक्वल टू ए डॉट एन, दैट इज आई माइनस टू के डॉट आई प्लस जे माइनस के. डॉट प्रोडक्ट फाइंड आउट करेंगे तो इट बिकम्स 1 प्लस 0 प्लस 2, दैट इज 3. सो द इक्वेशन ऑफ प्लेन इज आर डॉट आई प्लस जे माइनस के इक्वल टू 3. नेक्स्ट क्वेश्चन इज कार्टेशियन, इसी की हमें कार्टेशियन फॉर्म लिखनी है. तो कार्टेशियन फॉर्म आप इस फॉर्म से, वेक्टर फॉर्म से भी डायरेक्टली लिख सकते हैं. आर को एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड के मान के और डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे तो एक्स प्लस वाई माइनस जेड इक्वल टू 3 आ जाएगी. या ये पॉइंट हमारा एक्स वन वाई वन जेड वन हो गया जो गिवन पॉइंट है, नॉर्मल वेक्टर दिया था तो नॉर्मल के डी आर्स हो गए 1 1 माइनस 1, और कार्टेशियन इक्वेशन प्लेन की हमने लिखी थी ए इंटू एक्स माइनस एक्स वन प्लस b into y minus y1 plus c into z minus z1 equal to 0. So we will get, after putting the values, we will get x plus y minus z equal to 3. So this is the Cartesian form. Now next question is find the equation of plane that passes through three points. तो अब यहाँ हमें check करना है पहले कि ये points collinear हैं या non-collinear. तो non-collinear points के case में हम equation find out कर सकते हैं. अगर ये points collinear होंगे then there will be infinite number of planes passing through them. So to find whether they are collinear or not, we will take this point as A, this B and then C, and we will find DRs of AB and BC. AB ke DRs
कैसे निकलेंगे, बी के कोऑर्डिनेट्स में से ए के कोऑर्डिनेट्स माइनस करेंगे, देन वी विल गेट 6 - 1 - 4 - 1 - 5 + 1 दैट इज 5, 3 - 4 दीज आर द डी आर्स ऑफ ए. सिमिलरली वी विल फाइंड डी आर्स ऑफ बी सी दैट विल बी -10, -6 and 8 नाउ टू सी वेदर ए बी एंड बी सी आर कोलिनियर और नॉट, दे आर पैरेलल और नॉट, वी विल फाइंड द रेशियो ऑफ देयर डी आर्स दैट विल बी 5 upon -10, 3 upon -6 and -4 upon 8 ईच ऑफ देम इज इक्वल टू -1/2 इट मीन्स लाइन ए बी एंड बी सी आर पैरेलल एंड पॉइंट बी इज कॉमन टू देम इट मीन्स पॉइंट्स ए बी एंड सी दे आर कोलिनियर और सो देयर विल बी इनफाइनाइट नंबर ऑफ प्लेन्स दैट पास थ्रू देम. नेक्स्ट पार्ट इज ए इज 1, 1, 0 बी इज 1, 2, 1 एंड सी इज -2, 2, -1 अगेन फर्स्ट वी विल फर्स्ट चेक वेदर द पॉइंट्स आर कोलिनियर और नॉट. सो वी विल फाइंड द डी आर्स ऑफ ए बी एंड बी सी. डी आर्स ऑफ ए बी विल बी 1 - 1, 2 - 1 and 1 - 0 दैट इज 0, 1, 1 एंड डी आर्स ऑफ बी सी आर -3, 0, -2 देन वी विल फाइंड द रेशियो ऑफ दीज डी आर्स. वी विल गेट 0 upon -3, 1 upon 0 and 1 upon -2 विच आर नॉट विच इज नॉट ट्रू मतलब दे आर नॉट इक्वल. इट मीन्स ए बी एंड बी सी दे आर नॉट पैरेलल सो द पॉइंट्स विल बी नॉन कोलिनियर. नाउ इन दिस केस वी कैन राइट द इक्वेशन ऑफ प्लेन एज x - x1, y - y1, z - z1 लाइकवाइज दिस डिटर्मिनेंट इक्वल टू 0. पुट द वैल्यूज ऑफ x1, y1, z1, x2, y2, z2 and x3, y3, z3 एंड वी विल गेट x - 1, y - 1, z 0, 1, 1, -3, 1, -1 डिटर्मिनेंट इक्वल टू 0. वी एक्सपेंड इट बाय द फर्स्ट रो और यू कैन एक्सपेंड बाय द फर्स्ट कॉलम ऑल्सो एंड आफ्टर एक्सपेंडिंग वी विल गेट द इक्वेशन ऑफ प्लेन एज 2x + 3y - 3z इक्वल टू 5. लेट अस डू वन मोर क्वेश्चन. फाइंड द इंटरसेप्ट कट ऑफ बाय द प्लेन. इस प्लेन के तीनों इंटरसेप्ट हमें फाइंड आउट करने हैं. तो प्लेन जब एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा तो वाई और जेड कोऑर्डिनेट्स वहाँ 0 होगा. या हम ऐसे भी कर सकते हैं कि पहले इसे प्लेन की स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लें. प्लेन की स्टैंडर्ड फॉर्म है x upon a + y upon b + z upon c = 1. ये इंटरसेप्ट फॉर्म है प्लेन की. तो उसे 1 बनाने के लिए हम 5 से डिवाइड कर दें. सो इट बिकम्स 2x/5 + y/5 - z/5 = 1. तो अभी इसको लिख सकते हैं हम x/5/2 + y/5 + z/-5 = 1. तो ये जो डिनोमिनेटर है ये हमारा ए बी सी है दैट इज द इंटरसेप्ट ऑफ द प्लेन ऑन द 3 axes दैट इज 5/2 ऑन x एक्सिस, 5 ऑन y एक्सिस एंड -5 ऑन z एक्सिस. दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू.